Hello guys, welcome to our oral pathology lectures. On behalf of Free Dental Guide and AI Medical Dental Academy, we provide you free education for all the dental courses. We will be helping you in passing first to final BDS as well as all the exams after BDS. If you are planning to go abroad, we can guide you by providing you useful study materials. In our website, we provide all the stuffs which will be helpful to you. Our website link is on the screen. In today's lecture, we have 2 to 3 points which are to be discussed. These questions are important because one question from this bone disorder will be asked. So you should not miss this lecture and you should go with this important topic. In the final year also, in oral medicine, we have these questions for fibrous dysplasia as well as Paget's disease. But the difference is, in third year, we just discuss its histopathology, its clinical features and its treatment in short. But in final year, we need to go for radiologic features also as well as its treatment in detail. So, our first point for today is iliocranial dysplasia. Other names are cleidocranial dysostosis and Mary Senton disease. Now in exam, what these people do? They just write Mary Senton disease. So you will be surprised which is this disease or what is asked. So not to forget these other names. Other names are cleidocranial dysostosis as well as Mary and Senton disease. Now etiology. Okay, etiology is, it appears as true dominant Mendelian characteristic. Okay, what is meaning of true dominant? It is transferred from father to son or from the upper generation to the next generation. True dominant, it will be transferred. Now it is autosomal dominant. Okay, 90% chances will be there that it will be transferred from upper to or father to son. Now oral manifestation. Okay, in etiology, you just write it is hereditary and autosomal dominant. Okay, now oral manifestation. Oral manifestations are, first of all, maxilla and paranasal air sinuses are underdeveloped. You just think of this thing. In cleidocranial dysplasia, cleido means clavicle, cranial means cranial bones, and dysplasia means there is abnormality in the cells forming the clavicle as well as cranial bones. So due to this abnormality in the cell, our bone will not be formed properly. So you can write maxilla will not be formed properly, air sinuses in the maxilla will be underdeveloped. If maxilla is not developed properly, it is called micrognathia. Okay, decreased jaw size or jaw development. Now once again they are telling the same thing, underdeveloped in relation to mandible. Okay, now prolonged retention of primary dentition due to the calcium imbalance and due to the bone imbalance. Due to the defect in the development of bone, there is prolonged retention of primary dentition. So in this way, you have to just recall 2 to 3 points and then go with the further description. I will explain you by writing in the blank PDF. Then there will be complete absence of cementation. Then permanent dentition will not be properly organized. Sometimes supernumerary tooth will be there in the anterior region. High narrow arch palate. Palate will be having this shape, okay, V shaped or high narrow arch palate. And cleft palate may be seen. Due to the defect in the development of maxilla, there might be defect in the palate formation also. Palatal, this swelling, palatal defect will be there, and so there might be chances that cleft palate will be there.
roots of teeth will be short and thinner. Okay, crown may be pitted as a result of enamel hypoplasia. ठीक है. Now what these people are doing? Oral manifestation. We will go with this. Okay. First of all, you write. Pretocranial dysplasia. Okay. First is its definition. It's a disorder of bone involving clavicle and cranium bones due to dysplasia. Okay, here you can see that there was no definition in the PDF, but we wrote the definition, we prepared the definition. Okay, now you will write its etiology. In etiology, you directly write it is hereditary disorder and autosomal dominant. Okay, now it's oral manifestations. So start with the right maxilla. In maxilla you write underdeveloped narrow palate or arch, defective palate, cleft palate, everything you write. Okay, here we write cleft palate. Then you write about underdeveloped or small in size, micrognathic. So in this way, in exam you just go with the points, not the sentence. Okay, now after maxilla you go with the teeth. Supernumerary will be there, then permanent dentition will be delayed, deciduous will be retained, then enamel will be hypoplastic. So in this way you have to write these points. Okay, now your next point is clinical features of cleidocranial dysplasia. Okay, so clavicle will be absent, skull, clavicle and dentition are affected. Those are the clinical feature, but oral manifestation already we have written in this blank PDF. Treatment is, no specific treatment is there, and dental care should be taken. Okay, there is no specific treatment. SOS, if the patient is having difficulty in palate, you can go for treatment of palate. If they are having difficulty or clinical symptoms in tooth, go for proper tooth treatment. Second is osteogenesis imperfecta. Here, as the name suggests, bone will not be proper. During the developmental disturbances, we have discussed amelogenesis imperfecta. That was the defect in enamel formation. Dentinogenesis imperfecta, that is the defect in dentin formation. Here there is defect in or imperfect bone formation in bone. Other names, brittle bone, lobstendosis, fragilitis osseum,
और ऑस्टियोसेथ्रोसिस. ओके, तो अदर नेम्स यू शुड रिमेंबर. हियर ऑल्सो द सेम थिंग इटियोलॉजी, इट इज ऑटोसोमल डोमिनेंट. हेरिडिटरी ऑटोसोमल डोमिनेंट ट्रेड. नाउ टाइप्स ऑफ ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा, कंजेनाइटल, लॉब्स्टीन, टू टाइप्स आर देयर. वॉट अबाउट द क्लिनिकल फीचर्स? इट हैपेंस और इट अकर्स इन इन्फंट्स, नॉट इन एडल्ट. एक्सट्रीम फ्रेजिलिटी और पोरोसिटीज ऑफ बोन. एज द नेम सजेस्ट, देर इज इम्परफेक्टा. तो हियर बोन इज इम्परफेक्ट. तो एवरीथिंग विल बी डिस्कस्ड रिगार्डिंग बोन डिफिशियंसी और बोन वीकनेस. फर्स्ट ऑफ ऑल, बोन विल बी पोरस, बोन विल बी फ्रेजाइल, बोन विल बी ब्रिटल, बोन कैन बी फ्रैक्चर, एंड पेल ब्लू स्क्लेरा विल बी देयर विच इज थिन एंड पिगमेंट एंड समटाइम्स ब्लू कलर ऑल्सो ऑन द बोन. You can sometimes see pale blue sclera. Okay, line will be there on the bone. Due to the bone defect, there might be sometime osteosclerosis or laxity of ligaments. Okay, since bone are poor, it might lead to osteosclerosis. Okay, what is osteosclerosis? Osteosclerosis mein kya hota hai? When the joint bones move properly, it can have proper function. Okay, but due to the defect in the bone, joints cannot work properly. They will be stiff. This is called osteosclerosis, and ligaments will not be performing properly. So there will be difficulty in joint movements. Now sometimes there are increased chance of capillary bleeding. Okay, those were the clinical features. Now oral manifestations. Okay, oral manifestations, what are these? They are generally associated with dentinogenesis imperfecta. So you got an hint, whatever comes in dentinogenesis imperfecta, you can write here. Hypoplasia of teeth, what is this? Decreased number of teeth. Deciduous teeth are poorly calcified, okay, and semi-translucent or waxy. तो अभी हमने थोड़ी देर पहले ही आपको पहले जो चैप्टर पढ़ाया उसमें यह था क्लीडो क्रेनियल डिस्प्लेसिया. तो ये क्लेविकल की डिफिकल्टी, एफिशिएंसी और वीकनेस, क्रेनियम के बोन्स की, और ये डिस्प्लेसिया है. ठीक है, तो अभी आपको क्लिनिकल फीचर्स पूछा जाए तो आपको इसके सब के वीक पॉइंट्स लिख देने हैं कि ये खराब हो जाएगा तो क्या होगा. ऐसे यहाँ ही ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्ट है, बोन खराब है, लिगामेंट खराब है, मूवमेंट खराब है, ठीक से काम नहीं हो रहा है, टूथ में कैल्सिफिकेशन नहीं है. तो कैल्सिफिकेशन कम हो जाएगा, कैल्शियम कम हो जाएगा, बोन की क्वालिटी पुअर, टीथ की क्वालिटी पुअर, ये सब यहाँ पे लिखना है. यहाँ पे टीथ के बारे में लिखा है, डर्टी होगा, साइज कम होगी, क्राउन ग्लोबुलर होगा, रूट्स कम होंगे छोटे. तो ऐसे आपको रटना नहीं है, आपको थोड़े पॉइंट्स बनाकर लिख देना है. अब हिस्टोपैथोलॉजिकल फीचर्स, यहाँ पे ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा, तो क्या होगा? तो ऑस्टियोब्लास्टिक जो एक्टिविटी होगी, जो बोन बनाती है, बोन कौन बनाता है? ऑस्टियोब्लास्ट. और वो एक्टिविटी को बोलते हैं ऑस्टियोब्लास्टिक एक्टिविटी. तो ये ऑस्टियोब्लास्ट कम हो जाएंगे, उसकी एक्टिविटी भी पुअर हो जाएगी, वो रिटार्डेड होंगे, इम्परफेक्ट होगा. ठीक है, कभी कभार फिटस भी, कभी कभार मैच्योर कोलेजन में फॉर्म नहीं होगा. कैंसिलस बोन भी डेलिकेट होंगे, और बोन ऐसा होगा कि वो जल्दी से टूट सकता है, ब्रिटल भी हो सकता है. उसकी ट्रीटमेंट, ठीक है, तो कोई ट्रीटमेंट है नहीं,
पेशेंट को बोलना है कि आप ज़्यादा वर्क मत कीजिए, अपने आप को संभालिए, ज़्यादा एक्सरसाइज मत कीजिए, बोन टूट जाए ऐसी कोई एक्सरसाइज नहीं करना है, पता है, ज़्यादा हैवी लोड मत उठाइए, ऐसे आपको बोलना है उनको, ठीक है। फिर आता है थर्ड, एन्यूमरेट फाइब्रोसियस लीजन और डिस्क्राइब इन डिटेल मोनोऑस्टोटिक फाइब्रस डिसप्लेजिया। तो यहाँ पे खाली मोनोऑस्टोटिक पूछा है, लेकिन हम क्या करेंगे अगर फाइब्रस डिसप्लेजिया इन डिटेल पूछा जाता है तो भी आपको पूरा का पूरा आंसर लिखना है, अगर एक पूछा जाता है तो एक लिखना है। तो यहाँ पे खाली मोनोऑस्टोटिक समझाया है। नाउ व्हाट इज फाइब्रस डिसप्लेजिया, यू कैन फ्रेम दिस डेफिनेशन। इन फाइब्रस डिसप्लेजिया नॉर्मल बोन इज रिप्लेस्ड बाय बेनाइन फाइब्रस टिश्यू। ओके, नॉर्मल बोन इज रिप्लेस्ड बाय बेनाइन, मतलब देर विल बी ट्यूमर लाइक डिसऑर्डर एंड इट इज फॉर्म्ड ऑफ फाइब्रस टिश्यू। तो बोन में तो फाइबर होगा नहीं, लेकिन नॉर्मल बोन की जगह बेनाइन फाइब्रस टिश्यू आ जाएगा और वो मिनरलाइज्ड हो जाएगा, ठीक है, ऐसा उसका डेफिनेशन है। फाइब्रस डिसप्लेजिया इज ए डिसऑर्डर इन विच नॉर्मल बोन रिप्लेस्ड बाय बेनाइन फाइब्रस टिश्यू विथ मिनरलाइजेशन। अब उसका क्लासिफिकेशन, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव डेवलपमेंटल डिसऑर्डर्स, सॉलिटरी जजेंडिटम चेरुबिज्म, देन वी हैव रिपेरेटिव और रिएक्टिव, ओके, एन्यूरिज्मल सीजीसीजी, गैर्स ऑस्टियोमायलिटिस ऑसियस डिस्प्लेजिया, ओके, वो ये रिएक्टिव वाले जो होते हैं वो कोई एंटीजन या कोई स्टिमुलाई होता है उसके रिएक्शन में होता है, जैसे कि गैर्स ऑस्टियोमायलिटिस है तो वो क्या होगा, तो वो क्रॉनिक इरिटेशन के कारण ऐसे हो जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है ऑसियस किलोइड, ट्रॉमेटिक पेरिओस्टाइटिस, ठीक है। नाउ अदर क्लासिफिकेशन कम्स अंडर नियोप्लाज्म, वी हैव बेनाइन सीमेंटोब्लास्टोमा एंड ऑसिफाइंग फाइब्रोमा, देन वी हैव एंडोक्राइनल डिसऑर्डर, ओके, इन एंडोक्राइनल वी हैव इडियोपैथिक फाइब्रस डिस्प्लेजिया एंड पेजेट्स डिसीज, ओके। तो ये क्लासिफिकेशन आपको ठीक से कर देना है। नाउ वी कम टू अवर मेन क्वेश्चन आस्क्ड, मोनोऑस्टोटिक फाइब्रस डिस्प्लेजिया, व्हाट इज दैट, इट इज ए कंडीशन, ओके। आप खाली दो चीज याद रखना, ये पूरे का पूरा सेंटेंस मत याद रखना, ठीक है। इसमें बोन इन्वॉल्व होता है, सिंगल बोन, और जैसे डेफिनेशन बताई बोन को रिप्लेस कर देता है फाइब्रस टिश्यू विथ मिनरलाइजेशन, ठीक है। तो जितनी बार फाइब्रस डिस्प्लेसिया आता है आपको यही लिखना है कि नॉर्मल बोन होगा वो रिप्लेस हो जाएगा किस से, फाइब्रस टिश्यू से, मिनरलाइजेशन। तो ये फाइब्रस डिस्प्लेसिया का डेफिनेशन हुआ। अब मोनोऑस्टोटिक में क्या आएगा, तो इसमें बोन रिप्लेस हो जाएगा फाइब्रस टिश्यू से, ठीक है। फिर आता है वो ऑसियस मेटाप्लाजिया भी हो जाएगा, ठीक है। मेटाप्लाजिया मतलब एबनॉर्मल मल्टीप्लीकेशन ऑफ सेल्स, एंड फाइनली बोन इज ट्रांसफॉर्म्ड इनटू डेंस लेमेलर बोन, ठीक है। तो अभी आपको कैसे लिखना है मैं आपको बता देता हूं,
यहाँ पे आपका क्वेश्चन है, ठीक है। अब आपने डेफिनेशन लिखी, तो आपको तो पता ही है फाइब्रस डिस्प्लेसिया का टाइप ही है, तो ये की डेफिनेशन आएगी। नॉर्मल बोन रिप्लेस्ड बाय बेनाइन फाइब्रस टिश्यू मिनरलाइजेशन। तो इसमें मोनोस्टोटिक फाइब्रस में क्या होता है, यही होता है, और मिनरलाइजेशन होता है तो फिर क्या होता है, डेंस लेमिनर बोन हो जाता है। ठीक है, जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे, और डेंस लेमिनर बोन से पहले क्या होगा, ऑसियस मेटाप्लाजिया। तो आप एक पॉइंट यहाँ भी ऐड कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे और फिर डेंस लेमिनर बोन आ जाएगा। तो ये उसकी डेफिनेशन और कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई। ठीक है, अब आगे आता है क्लिनिकल फीचर्स। तो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ, बोन का ये डिसऑर्डर है तो अभी धीरे धीरे सब चीज़ें आएगी कि बोन खराब है, जॉइंट प्रॉब्लम है, एसेटिक्स में प्रॉब्लम है, बोन का स्वेलिंग है, ठीक से टीथ में भी बोन का दिक्कत है। तो सारे के सारे जो बोन के आजू बाजू स्ट्रक्चर्स है वो सब अफेक्ट होंगे। लेकिन जो मोनोऑस्टोटल है, मोनोऑस्टोटिक फाइब्रस डिस्प्लेसिया, इसमें खाली बोन और पिगमेंटेड लेशन आएगा, पिगमेंटेशन। ठीक है, बोन और पिगमेंटेशन। दूसरा जो है फाइब्रस डिस्प्लेसिया पॉलीऑस्टोटिक, उसमें एक ऐड हो जाता है, वो है एंडोक्राइन। ठीक है, तो क्या क्या याद रखना है, मोनोऑस्टोटिक में खाली दो चीज आएगी, बी और पी, और जो फाइब्रस डिस्प्लेसिया होगा पॉलीऑस्टोटिक टाइप का, उसमें तीन चीज आएगी, बोन, पिगमेंटेशन और एंडोक्राइन। ठीक है, तो याद रखना। तो पहला पॉइंट है ये, बोन और पिगमेंटेशन खाली प्लस है। फिर कौन कौन से बोन्स अफेक्टेड हैं, तो मैक्सिला है, मैंडिबल है, रिब्स है और फीमर है, मोस्ट कॉमन बोन्स। बच्चों में होता है बिलो 10 ईयर्स, और मेल फीमेल दोनों इक्वल है। ठीक है, अब आता है ओरल मैनिफेस्टेशंस। तो बोन के दिक्कत, बोन अगर दिक्कत वाला होगा तो क्या क्या होगा, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैक्सिला इज मोर अफेक्टेड देन मैंडिबल। ओके, और मैक्सिला के पोस्टीरियर रीजन में, तो आप लिख सकते हो यहाँ साइट मोस्ट कॉमनली इन्वॉल्व इज मैक्सिला पोस्टीरियर एंड दैट ऑल्सो प्रीमोलर एरिया। ओके, सेकेंड पॉइंट इज स्वेलिंग। बोन इज हैविंग एबनॉर्मल डिपोजिशन, सो देर विल बी स्वेलिंग एंड विच इज स्लो ग्रोइंग विथ इंटैक्ट ओवरलाइंग म्यूकोजा। ठीक है, स्वेलिंग भी होगा और वो धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, और वो इंटैक्ट होगा ऊपर के म्यूकोजा के साथ। स्वेलिंग विल बी पेनलेस बट पेशेंट विल बी हैविंग समवॉट डिसकम्फर्ट, पेशेंट विल नॉट फील दैट मच कम्फर्ट। नाउ ड्यू टू दिस बोन एनलार्जमेंट अवर एल्वियोलस, ओके, एल्वियोलस ऑल्सो विल बी एनलार्ज, दैट मीन्स बकल एंड लेबियल कॉर्टिकल प्लेट्स विल बी एनलार्ज। इन मैंडिबल देर इज प्रोट्रूजन ऑफ इन्फीरियर बॉर्डर ऑफ मैंडिबल। तो आपको ये क्लिनिकल फीचर्स में क्या लिखना है, बोन है ना वो उसका स्वेलिंग हो रहा है अंदर से, तो बोन की साइज भी बढ़ेगी, उसके अंदर जो एल्वियोलस होगा वो भी खराब हो जाएगा, जितने भी टीथ होंगे वो भी हिल जाएंगे, माल अलाइंड हो जाएंगे, टिप्ड हो जाएंगे, डिस्प्लेस्ड हो जाएंगे, कभी कभार सुपरन्यूमरेटरी टीथ देखने को मिलेगा। ठीक है,
फेशियल एसिमेट्री देखने को मिलेगी, पेशेंट को ठीक नहीं लगेगा, कंफर्ट नहीं लगेगा। तो ये क्लिनिकल फीचर्स इसमें रटने के नहीं है। इसमें आपको खाली यही चीज़ याद रखना है कि अगर आपको तीन चार सेंटेंस लिख लेते हो क्लिनिकल फीचर में, बोन की स्वेलिंग, टीथ की स्वेलिंग, टीथ में डिस्प्लेस हो गया, फिर स्किन ओवरलाइनिंग है जो भी स्वेलिंग है, फिर इन्फीरियर बॉर्डर एक्सपांड हो गया, फेशियल एसिमेट्री हो गई, ऐसे आपको चार पांच पॉइंट लिख देने हैं। फिर आता है हिस्टोपैथोलॉजी, ठीक है। तो हिस्टोपैथोलॉजी में आपको डायग्राम ड्रॉ करना है, आपकी हिस्टोपैथोलॉजी बुक में जो होगा, ठीक है। उसमें क्या होता है, जो फेमस चीज़ है वो है सी शेप्ड और चाइनीज़ कैरेक्टर वाले अपीयरेंस होते हैं, बिकॉज जो एपिथेलियम होगी उसमें सब ऐसे लेटर्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो हमको चाइनीज आती नहीं है, लेकिन ऐसे अपीयरेंस होगा ट्रेबिकुले का, ठीक है। फिर उसके अंदर इरेगुलर ट्रेबिकुले होंगे बोन के अंदर, ठीक है। फाइब्रोब्लास्ट ज़्यादा होंगे क्योंकि वो बोन का डिसऑर्डर है और फाइब्रोब्लास्ट से फाइबर्स बनते हैं, तो फाइबर सिंस बनते हैं तो फाइब्रोब्लास्ट ही होगा, ठीक है। तो आप इसमें अंदर लिख सकते हो हिस्टोपैथोलॉजी में इंक्रीज्ड फाइब्रोब्लास्ट, फिर ये ट्रेबिकुली का सी शेप्ड अपीयरेंस है, ट्रेबिकुला इरेगुलर है अंदर, ठीक है। और जो बोन बनता है ना वो ठीक से बनेगा नहीं, बनने से पहले ही उसका मैच्योरेशन अरेस्ट हो जाएगा, तो इसके कारण ही ये बोन जो बनेगा वो थोड़ा वीक बनेगा, ठीक है, अच्छा वाला बोन नहीं बनेगा। अब ट्रीटमेंट, तो ट्रीटमेंट ये है आपको सर्जिकली लीजन को रिमूव कर देना है, लेकिन ये सब डिपेंड करता है पेशेंट की चीफ कंप्लेंट, पेशेंट के एस्थेटिक्स के ऊपर, पेशेंट की एज के ऊपर। अभी पेशेंट छोटा है और वो खुद डिसीजन नहीं ले सकता और पेरेंट्स बोल रहे कि हमें एस्थेटिकली अच्छा चाहिए, तो आप ये कर सकते हो, ठीक है। वरना आपको क्या करना है, पेशेंट को समझाना है कि अभी आप वेट एंड वॉच कीजिए, प्यूबर्टी की एज आ जाए तब हम वो कर देंगे, ठीक है। तो उसके लिए आपको पेशेंट को मोटिवेशन भी करना पड़ेगा। यहाँ तक कोई डाउट हो तो मुझे बताइए। तो जो फाइब्रस डिस्प्लेसिया वाला डिसऑर्डर है ना, उसमें तो आपको बोन के ऊपर ही पीएचडी कर देना है। बोन खराब है, स्वेलिंग हो जाएगा, उसके आजू बाजू टूथ पील जाएंगे, एल्वियोलस खराब हो जाएगा, ऐसे आपको पॉइंट्स लिखना है। नाउ फाइब्रस डिस्प्लेसिया, ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स एन इडियोपैथिक कंडीशन, वी डोंट नो द रियल रीजन। क्या होता है, तो नॉर्मल बोन जो होगा वो फाइब्रस बेनाइन फाइब्रस टिश्यू से रिप्लेस हो जाएगा, उसका मेटाबॉलिक मेटाप्लाजिया होगा और डेंस लेमिनर बोन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये कॉमन सेंटेंस है बोन के डिसऑर्डर में, फाइब्रस डिस्प्लेसिया पूछा जाए तो ये आपको पहले ही कॉमन सेंटेंस लिख देना है। अब टाइप्स, तो अभी हमने समझाया आपको मोनोऑस्टोटिक में क्या आएगा, एक ही बोन इन्वॉल्व है। पॉलीऑस्टोटिक में क्या आया, बहुत सारे बोन इन्वॉल्व है। फिर आता है जेप्स टाइप, ठीक है। जेप्स में क्या होगा, बोन आएगा और पिगमेंटेशन आएगा। पिगमेंटेशन क्या बोलेंगे हम, स्किन के ऊपर एक स्पॉट हो जाएगा, उसको बोलेंगे कैफे ओ लेट स्पॉट्स, उसका नाम है, ठीक है। और ऑलब्राइट जो आएगा ना उसमें बहुत सारे बोन्स भी इन्वॉल्व होंगे, पिगमेंटेड लिजन भी होगा और उसके साथ एंडोक्राइन भी डिसऑर्डर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ दिखा है एंडोक्राइन, तो इसका क्लासिफिकेशन इजी है फाइब्रस डिस्प्लेसिया का, मोनोऑस्टोटिक पॉलीऑस्टोटिक। आफ्टर दैट वी हैव जेब सिंड्रोम एज वेल एज एल्ब्राइट सिंड्रोम। नाउ क्लिनिकल फीचर्स, तो जो हमने मोनोऑस्टोटिक में लिखा ना वही आपको लिखना है। ये डेकेड, फर्स्ट और सेकेंड डेकेड में होता है, यानी कि यंग एज में होता है, फीमेल्स में ज़्यादा होता है। पॉलीऑस्टोटिक जो होगा ना वो स्कल, फेशियल बोन,
क्लेविकल उसमें ज़्यादा होगा, और मोनोस्टोटिक होगा वो आपको एम के हिसाब से याद रखना है, मैक्सिला और मैंडिबल, ठीक है। मोनोस्टोटिक होगा वो मैक्सिला और मैंडिबल में ज़्यादातर होता है। मोनोस्टोटिक फॉर्म कभी भी पॉलीऑस्टोटिक फॉर्म में ट्रांसफ़र नहीं होता है। देखने से तो लगता है कि ये ट्रांसफ़र हो जाएगा, लेकिन वो कभी भी ट्रांसफ़र नहीं होता है। तो क्लिनिकल फीचर्स में कुछ नहीं है, पहले तो फर्स्ट और सेकेंड डेकेड में होता है, फीमेल्स में ज़्यादा होता है। कौन कौन से बॉन्ड्स इन्वॉल्व है वो बताया है, ठीक है, वही उतना लिखना है। वेट अ मिनट, समथिंग इज गोइंग ऑन एरर। तो अभी हिस्टोपैथोलॉजी डिस्कस करेंगे। तो क्या आएगी हिस्टोपैथोलॉजी? तो हमने थोड़ी देर पहले ही बताया आपको कि आप डायग्राम ड्रॉ करोगे उसमें फाइबर्स फाइब्रोब्लास्ट ज़्यादा दिखेंगे, और जो ट्रेबिकुले है वो चाइनीज लेटर या सी शेप या क्यूनिफॉर्म अपीयरेंस वाली दिखेगी। कनेक्टिव टिश्यू में ज़्यादातर दिखेगा, सेलुलर सब वास्कुलरिटी दिखेगी आपको, ठीक है। और फाइब्रोब्लास्ट जो होंगे वो आपको वोल्ड पैटर्न में दिखेंगे, ठीक है, एक के ऊपर एक वो अरेंज दिखने को मिलेंगे, चाइनीज लेटर वाला दिखेगा। ऑस्टियोब्लास्टिक भी देखने को एक्टिविटी मिलेगा, ऑस्टियोक्लास्टिक भी देखने को मिलेगा। तो ये मोनोस्टोटिक में जो हमने डिस्कस किया वही सेम आपको दिखना है। अब ट्रीटमेंट, तो मैंने फिर से बताया, डिपेंड्स अपॉन द एज, डिपेंड्स अपॉन द पेशेंट कंप्लेन, ओके, सब पर डिपेंड होता है। और अगर पेशेंट बोलता है कि मुझे ये निकाल ही दो, तो उसको सर्जिकली रिमूव करना होता है, ठीक है। नाउ पेजेट्स डिसीज ऑफ बोन, तो पेजेट्स डिसीज क्या है? तो वो अनकॉमन डिसऑर्डर है। खाली आप ये याद रखिए कि इसमें जो बोन होता है ना वो इतना बढ़ता है साइज में, एनलार्ज होता है। तो क्या होता है, कभी कभार जो हेड पहनते हैं ना पेशेंट, टोपी, वो भी चेंज करनी पड़ती है, स्कल इतना बढ़ जाता है। जो डेंचर्स होता है वो भी हमको रिप्लेस करते करना पड़ता है, क्योंकि मैक्सिला और मैंडिबल की साइज बढ़ जाती है, ठीक है। तो ये सिंपल सा डिसऑर्डर है जिसमें बोन एनलार्जमेंट होता है, ठीक है। तो वो क्या होगा उसका डेफिनेशन, तो वो बोनी डिसऑर्डर है, उसमें कोऑर्डिनेशन नहीं है किसके बीच में, रिजॉर्प्शन और डिपोजिशन में, ठीक है। कोऑर्डिनेशन नहीं होने के कारण बोन की एनलार्जमेंट होती है। तो एनलार्जमेंट के कारण मैंने बताया पेशेंट जो हेड पहनता है, डेंचर पहनता है, वो हमको रिप्लेस करने पड़ेंगे। इटियोलॉजी, तो पहले तो हमको लिखना है इडियोपैथिक, ठीक है, हमको पता ही नहीं, एक कॉमन चीज़ आपको होता है। देन आएगा इन्फ्लेमेटरी, सर्कुलेटरी, जेनेटिक फैक्टर्स, एनवायरमेंटल फैक्टर्स, बहुत सारे आप लिख सकते हो, हॉर्मोनल फैक्टर्स, न्यूरोलॉजिकल फैक्टर्स, डिजनरेटिव, ठीक है, इन्फेक्शन भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्लिनिकल फीचर्स, तो क्लिनिकल फीचर्स क्या आएगा, सब बोन्स की साइज बढ़ जाएगी। पहले तो फिफ्थ सिक्स सेवन्थ डेकेड में आएगा, मेल्स में ज़्यादा है, एक्सियल स्केलेटन में होता है, कौन कौन से, स्कल, फीमर, सेक्रम और पेल्विस, जो बीच में आता है बोन उसको बोलते हैं एक्सियल स्केलेटन, उसमें ही वो इन्वॉल्व होता है।
अब क्या क्या होगा? तो बोन पेन होगा, पेशेंट की बोन साइज बढ़ेगी, इसलिए सिमेट्रिकल स्वेलिंग होगा, बोन की साइज बढ़ जाएगी, एनलार्जमेंट ऑफ बोन हो जाएगा, स्पाइन कर्वेचर हो जाएगा, लेग्स भी कभी कभार बो हो जाएंगे, कर्व्ड हो जाएंगे, ठीक है लेग्स। अब ओरल मैनिफेस्टेशंस, तो क्या है ओरल मैनिफेस्टेशंस? तो ज़्यादातर मैक्सिला इन्वॉल्व होता है, ठीक है। फिर जैसे मैंने बताया फाइब्रस डिस्प्लेसिया में बोन ठीक नहीं है, तो उसके आजू बाजू जो टीथ होंगे वो भी हिल जाएंगे, मालोक्लूजन हो जाएगा, कभी कभार डेसिडियस टीथ होगा वो रह जाएंगे, परमानेंट टीथ हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, वो हिल जाएंगे, लूज हो जाएंगे। फिर ऐसे जैसे जैसे डिसीज आगे बढ़ता है, माउथ भी ओपन रह सकता है क्योंकि बोन की साइज ही इतनी बढ़ जाती है, ठीक है, टीथ भी एक्सपोज हो जाएंगे। फिर जब एक्सट्रैक्शन करोगे तो वो स्लोली हील होगा और इन्फेक्शन ऑफ बोन उसके चांसेस ज़्यादा है, ठीक है, ऑस्टियोमेलिटिस के चांसेस ज़्यादा है। वो क्यों ज़्यादा है? क्योंकि बोन नॉर्मल नहीं है हमारा। अब हिस्टोपैथोलॉजी, तो उसमें आपको डायग्राम ड्रॉ करना है और ऑस्टियोक्लास्टिक कम बताना है, डिक्रीज ऑस्टियोक्लास्टिक एक्टिविटी और इंक्रीज ऑस्टियोब्लास्टिक एक्टिविटी, ठीक है। तो ऑस्टियोक्लास्टिक बोन रिजॉर्प्शन होगा, बोन उसके बदले रिप्लेस हो जाएगा वास्कुलराइज्ड सेलुलर कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है। ऑस्टियोक्लास्ट जो होगा वो लार्जर होंगे और अराउंड 100 न्यूक्लियाई जैसा वो होगा, ऑस्टियोक्लास्ट उसके अंदर 100 न्यूक्लियाई होंगे। फिर ऑस्टियोक्लास्ट अपनी एक्टिविटी से बोन को ख़राब कर देगा, बाद में नया बोन डिपॉजिट होगा, वो बोन थोड़ा कच्चा होगा, क्वांटिटी में ज़्यादा डिपॉजिट होगा, ऐसे ही बोन की साइज बढ़ जाएगी, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा पीएचडी करना पड़ेगा, पुराना बोन तोड़ना है, नया बोन बनाना है, ऐसे करके साइज बढ़ जाती है, ठीक है। अब ये प्रोसेस जब होता है रिजॉर्प्शन और डिपोजिशन, ठीक है, तो क्या है, दोनों के बीच में एक लाइंस बन जाती है, उसको बोलते हैं रिवर्सल लाइंस। हमको क्लियरली दिख जाएगा कि ये एरिया ही ऐसा है कि इस साइड रिजॉर्प्शन हो रहा है, इस साइड डिपोजिशन हो रहा है, ठीक है। अब ट्रीटमेंट क्या आएगी पेजेट्स डिसीज की? तो बाइफॉस्फोनेट थेरेपी देना है, ठीक है, बोन को कंट्रोल करने के लिए बाइफॉस्फोनेट दोगे तो बॉडी को ऐसे लगेगा कि बॉडी के अंदर कैल्शियम ज़्यादा है, बोन्स के अंदर कैल्शियम ज़्यादा है, वो तोड़ के ब्लड के अंदर कर लेगा, ठीक है, तो बोन की साइज थोड़ी अटक सकती है। कैल्सिटोनिन, जैसे मैं फंक्शन बताया ना कैल्सिटोनिन का काम क्या है, वो बोन को जो लेवल है कैल्शियम का वो कम करेगा, ब्लड के अंदर ज़्यादा करेगा। और अगर बोन इतना ख़राब है तो आप सर्जिकल भी कर सकते हो बोन डिफॉर्मिटीज़ के लिए, और अगर फ्रैक्चर है तो उसकी ट्रीटमेंट कर सकते हो, और आर्थराइटिस है तो उसकी भी आप SOS ट्रीटमेंट दे सकते हो। तो गाइज आज हमने जो लेक्चर में जो पढ़ाया, ठीक है, वो जो पढ़ाया है वो इम्पोर्टेंट है आज के लेक्चर में, ठीक है। तीन टॉपिक हमने किए हैं, पहला किया है क्रेनियोक्रैनियल डिस्प्लेजिया, दूसरा किया है फाइब्रस डिस्प्लेजिया और तीसरा है पेजेट्स डिसीज। ये तीनों में से एक या दो क्वेश्चन आने ही वाले हैं, ठीक है। आप शांति से वीडियो देखिए और अपने हिसाब से नोट्स बनाइए। दिस आर द इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, यू शुड नॉट मिस दिस क्वेश्चंस बिकॉज दिस क्वेश्चंस विल बी वंस अगेन आस्क इन योर फाइनल ईयर BDS एग्जाम। तो गाइज प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब अवर चैनल, प्लीज शेयर अवर वीडियोज, प्लीज प्रेस द बेल आइकन सो दैट यू कैन रिसीव द अपकमिंग नोटिफिकेशन इन द नियर फ्यूचर। इट इज़ टाइम टू टेल यू बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग अस। बाय बाय।